हमारी ये घिसाई देख के तो आप लोग समझ ही गए होंगे कि इस फ्रिज का आज गैस चार्जिंग होने वाला है। गैस चार्जिंग का ये मामला इसका कैपिलरी चोक होने की वजह से आया है। तो सबसे पहले हम इसके एनआरबी पिन वाल को ब्रेजिंग कर लेते हैं। जैसा कि आप सबको पता है कि इस फ्रिज के सांस लेने में बहुत तकलीफ हो रही थी, तो इसको देते हैं एक इंजेक्शन और सारा मामला ठीक करते हैं। इसको इंजेक्शन देने से पहले सबसे पहले हम अपने कपलर को इसके कैपिलरी में फिट कर लेते हैं। हमारे पास प्रेशर देने के लिए कुछ था नहीं, तो हम अपने R32 की गैस की मदद से इसमें प्रेशर डाल देते हैं। हमारा ये आइडिया बहुत ही अच्छी तरीके से काम कर जाता है और आप देख सकते हैं कि कंप्रेसर से गैस आना शुरू हो गया है। ब्रेजिंग करने से पहले मेटल के सारे पाइप को घिस के क्लीन कर लेते हैं, ताकि हमारा ब्रेजिंग अच्छा और लीकेज होने का चांस ना रहे। और हाँ, आप सबको मैं एक बात और बता दूं कि इसमें मैं सेल्फ वैक्यूम करने वाला हूं, इसलिए इस फिल्टर के साथ एक कैपिलरी भी ब्रेजिंग कर देता हूं, ताकि हम इसको सेल्फ वैक्यूम कर सके। सेल्फ वैक्यूम हो जाने के बाद मैं एक बार चेक कर लेता हूं कि क्या ये ब्रेजिंग करने लायक हो गया, और इस पे फटाफट मैं ब्रेजिंग कर लेता हूं। हमारे गैस चार्जिंग का काम कंप्लीट हो जाता है और हम खा पी के यहीं पे सो जाते हैं।